जिला अस्पताल में मरीजों की उमड़ी भीड़, सर्दी, खांसी, बुखार और जुकाम का बढ़ रहा है मामला। शेखपुरा मेल के लिए राजेश कुमार की रिपोर्ट। शेखपुरा, बिहार के शेखपुरा जिले के जिला अस्पताल में सोमवार को सर्दी, खांसी, बुखार, उल्टी व डायरिया के मरीजों की संख्या में वृद्धि देखी गई है। जिला अस्पताल के ओपीडी वार्ड और इमरजेंसी वार्ड बदलते मौसम के कारण बीमार हुए मरीजों से अटा पड़ा था, जिसमें से करीब 50 ऐसे मरीज थे जिनको मौसमी उल्टी, बुखार, जुकाम, पेट खराब जैसी शिकायतें थी। दोपहर बाद तक भी मरीज की अच्छी खासी संख्या अस्पताल में जमा थी। सदर अस्पताल प्रबंधक धीरज कुमार ने बताया कि सोमवार को सदर अस्पताल के ओपीडी में 325 मरीजों को देखा गया और जांच के बाद आवश्यक दवाएं उपलब्ध कराई गई। इन मरीजों में से ज्यादातर संख्या महिला और बच्चे मरीजों की थी और उन्होंने कहा कि रात में अचानक ठंड और दिन में उमेश भरी गर्मी की वजह से सामान्य मरीजों की संख्या बढ़ने लगी है। ऐसे ही लेटेस्ट खबर के लिए बने रहे हमारे साथ शेखपुरा मेल पर। और शेखपुरा मेल पर खबर व विज्ञापन के लिए 7631957644 और 8434261700 पर संपर्क कर सकते हैं। थोड़ा भीड़ है। थोड़ा भीड़ है। हाँ